हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल iTech। आई एम अभिषेक सिंह, होस्ट ऑफ iTech चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक ऐसी चीज़ जो मैंने ऑर्डर की है पेटीएम की तरफ से। अपने यूट्यूब स्टूडियो की तैयारी कर रहा हूँ मैं कि यार मैं भी यूट्यूबर बनना चाहता हूँ। भाई मेरा सपना है यूट्यूबर, अच्छा यूट्यूबर बनने का। तो मैं एक छोटी सी चीज़ मैंने पेटीएम से ऑर्डर की है जो कि बहुत ही काम की है। तो आप लोग समझ रहे होंगे क्या चीज़ है। अगर नहीं पता तो आप लोग ने भाई थंबनेल देख ही लिया होगा क्या चीज़ है वो। दोस्तों, वो है ट्राइपॉड हमारा। तो दोस्तों, आज मैं आपकी ट्राइपॉड की अनबॉक्सिंग करूंगा। अभी मैंने फिलहाल में तुरंत आया है ट्राइपॉड, तो मैंने सोचा कि भाई ट्राइपॉड आया, चाहे छोटी चीज़ चाहे बड़ी चीज़, किसी चीज़ की अनबॉक्सिंग करनी भाई वीडियो बनाने से मतलब है। मेरा कंटेंट कुछ ना कुछ बनना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों, मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा। तो और दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ ये गोल सा बटन देख रहे हैं, इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों, मेरे जितने वीडियोस हैं उसकी लिंक ऊपर डिस्क्रिप्शन में दे दीजिए। प्लीज़ विजिट ऑन डिस्क्रिप्शन एंड सॉरी आई बटन। तो दोस्तों, आइए चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, यही है अपना ट्राइपॉड छोटा सा जो मैंने पेटीएम मॉल से ऑर्डर किया है। शिप टू या एक्सप्रेस शिप से आया हुआ दोस्तों। तो ये हमारा आया है, शायद मुंबई से आया है ट्राइपॉड, महाराष्ट्र से। तो आज मैं इसकी छोटी सी अनबॉक्सिंग करूँगा दोस्तों। ये ऊपर पहले दिए गए, तो चलिए दोस्तों अनबॉक्सिंग करते हैं इसको, देखते हैं इसके अंदर ऐसा है क्या, इसका यूज़र मैनुअल। तो ये भाई दिखने में तो बहुत छोटा सा है, लेकिन देखते हैं इसके अंदर है क्या। भाई ट्राइपॉड नाम मैंने भी सुना है, मैं भी सोच रहा हूँ कि यूट्यूब पे वीडियो बनाऊँ। ये है हम लोग का एक, ओ शिट फट गया, चलो कोई दिक्कत नहीं है, वापस तो होगा नहीं। तो दोस्तों, ये है अपना एड्रेस वगैरह प्रूफ दिया रहता है, कार्ड वगैरह उसका। तो ये अपना जीएसटी रेट वगैरह प्राइस वगैरह सब दिया हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। तो ये हमारा पड़ा है 299 रुपीज़ का, जिसमें से हमें पेटीएम से 200 कैशबैक वापस मिल गया। तो इसको चलिए साइड रखते हैं और इसको पैकेट खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो दोस्तों, अब मेरी जितनी भी रिकॉर्डिंग होगी, अब कोई फ़ोन होल्ड करके नहीं पकड़ेगा। अब मैं किसी ट्राइपॉड के मदद से वीडियो रिकॉर्डिंग करूँगा। पैकिंग यार बहुत सॉलिड दी गई है, ये खुल गया। तो दोस्तों, इसके अंदर कोई यूज़र मैनुअल डॉक्यूमेंट्स वगैरह तो कुछ खास नहीं है। अपना ट्राइपॉड, ये अपना फ़ोन होल्डर और अंदर दिया गया फॉर्म रखने के लिए। तो दोस्तों, डिब्बे को साइड करते हैं और सीधे आते हैं अपने ट्राइपॉड पे। तो दोस्तों, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, नॉर्मल छोटा सा ट्राइपॉड है, कहीं ले जाने लाने लाइक 3 स्टैंड का, आराम से खड़ा करके देख सकते हैं। इसमें आप कैमरे भी लगा सकते हैं। और ये तो दोस्तों, ये है हमारा ट्राइपॉड जो ऐसे खड़ा हो जाएगा, फ़ोन इसमें होल्ड आराम से करके, कोई वो नहीं है, नॉर्मल इसको यहाँ सेट हो गई है। चलिए मैं आपको सेट करके दिखाता हूँ। ये हो गया हमारा सेट, ये हो गया अपना सेट। अब इसको आराम से ऐसे रख के वीडियो रिकॉर्डिंग करें, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आराम से कंफर्टेबल है, किसी भी एंगल में फिट हो सकता है दोस्तों। ये है अपना छोटा सा ट्राइपॉड। अभी दोस्तों मैंने छोटा सा लिया है, बाद में उम्मीद है कि बड़ा ले लूँगा। ये एक बटन भी दी गई है साइड में, अभी किस चीज़ की बटन है, लॉक अनलॉक की सॉरी बटन है। इसको ऐसे कर दीजिए लॉक, नॉर्मल हो गया। ये अपना सेल्फी स्टिक का भी काम करेगा, सब कुछ अच्छा है। अच्छा ट्राइपॉड है, सस्ते दाम में अच्छा ट्राइपॉड, किसी भी एंगल में घूम सकता है 360 पूरा। तो दोस्तों, यही है नॉर्मल ट्राइपॉड हो गया। तो दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को और इस घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे सबसे पहले आपको हमारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस मिल जाएंगी। थैंक यू सो मच।